Good afternoon, students. I hope you all are safe. We have completed chapter number 11, Algebra, in our last class. And today we will start a new chapter, chapter number 12. The name of the chapter is Ratio and Proportion. So, firstly, we will understand some basic concepts. So, what is ratio? Ratio kya hota hai? When we compare two numbers or two quantities of same unit is called ratio. Ratio kya hota hai? Hum jab kabhi bhi do numbers ko ya fir do quantities ko compare karte hain, so wo kya hota hai? Ratio hota hai. The ratio of A to B is written as A is to B or A upon B or A is to B. अब इसका मतलब क्या हुआ? Suppose हमें कोई भी number दे रखा है 2 and 4. इन दोनों को हमें compare करना है. So इसका हम ratio find out करेंगे. इसका ratio क्या होगा? 2 is to 4. हम ratio को क्या पढ़ते हैं? 2 is to 4. ये जो symbol है ratio का, इसको हम पढ़ते हैं is to. और इसको हम fraction में भी लिख सकते हैं 2 upon 4. So ये 2 is to 4 क्या है? Ratio. अब 2 to 4 ratio है, बट इसको हम लिखते हैं simplest form में. So इसका simplest form कैसे find out करते हैं? 2 upon 4. So इसको हम reduce करेंगे 2 ones are 2, 2 twos are 4. So ये क्या है? 1 is to 2. So 1 is to 2 क्या आ गया? 2 और 4 का simplest form आ गया, simplest ratio आ गया. So इसको हम और अच्छे से समझते हैं. अब हम एक example लेते हैं. एक class है, उसमें number of boys कितने हैं? Boys कितने हैं? 20. And number of girls कितनी है? 35. Means ये class में total number of boys कितने हैं? 20. और total number of girls कितनी है? 35. अब हमको निकालना है ratio number of boys to the number of girls. So हम find out कैसे करेंगे ratio को? Number of boys to the number of girls. Means हमें क्या find out करना है? Ratio किसका? Number of boys to the number of girls. So number of boys कितने दिए हुए हैं हमको? 20. और number of girls कितने दिए हुए हैं? 35. So ये क्या हो गया ratio? 20 is to 35. But ये हमको simplest form में नहीं दिया हुआ है. इसको हम simplest form में कैसे लेंगे? इसको reduce करके. So 20 upon 35 को हम reduce करेंगे. So इसको हमने 5 to 10 से reduce किया. So 5 4s are 20. 5 7s are 35. So ये क्या आया? 4 is to 7. So 4 is to 7 क्या ratio आया जिसका? Number of boys to the number of girls. अब इसमें हमें इस type के questions भी आ सकते हैं कि number of boys to the number of total strength in the class. Means total strength कैसे find out करेंगे हम? Total निकालिए हमने 20 plus 35. So this is 55. अब हमें find out करना है number of boys to the total number of students. So ratio क्या हो जाएगा? Number of boys कितने हैं? 20. और टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने हैं? 55. सो रेशियो क्या हो जाएगा? 20 is to 55. सो इसको भी हम सिंपलेस्ट फॉर्म में कैसे लिखेंगे? 20 upon 55. सो अगेन 5 4s are 20 एंड 5 1s are 5 एंड 5 1s are 5. सो रेशियो क्या आ जाएगा? 4 is to 11. सो ऐसे ही हम जब कंपेयर करते हैं क्वांटिटीज को, उसको हम क्या बोलते हैं? रेशियो. और जब भी हम क्वांटिटीज को कंपेयर करते हैं, वो सेम यूनिट्स में होना चाहिए. मीन्स देखिए, so for comparison by ratio the two quantities must be in the same unit. जब भी हम ratio को compare करते हैं, ratio निकालना होता है हमें किसी भी चीज का, तो जो हमें quantities दी हुई है वो same unit में होना चाहिए. so हम एक example लेते हैं. suppose हमें यहाँ दिया हुआ है 3 किलोमीटर एंड 500 मीटर. अब इसको हमें compare करना है. so अब ये तो हमको दिया है किलोमीटर में और ये दिया है मीटर में. अब हम इसको compare कैसे करेंगे? इसको compare करने से पहले ये दोनों जो है same unit में होना चाहिए. So if they are not, they should be expressed in the same unit before the ratio is taken. Ratio लेने से पहले हम क्या करेंगे? उसको same unit में convert करेंगे. So अब meter को हम kilometer में convert नहीं करेंगे, हम kilometer को किसमें? Meter में convert करेंगे. So we know that 1 kilometer is equals to how many meters? 1000 meters. So 3 kilometer में कितने हो जाएंगे? 3 into 1000 meters. So ये कितना हो जाएगा? 3000 meter. अब दोनों unit जो है meter में हो गई, 3000 मीटर एंड 500 मीटर. सो अब हम इसको कंपेयर कर सकते हैं, मीटर एंड 500 मीटर. अब इन दोनों को हम कंपेयर कर सकते हैं. सो 3000 is to 500. अब इसको हम कंपेयर कर सकते हैं, तो इसको हमने लोएस्ट फॉर्म में लिख लिया 3000 upon 500. सो 2 0s से 2 0 कैंसिल एंड 5 1s are 5, 5 6 are 30. सो रेशियो क्या है? 6 is to 1. मीन्स 3 किलोमीटर और 500 मीटर का हमने रेशियो निकाला तो क्या आया? 6 is to 1. बट उससे पहले हमने क्या किया?
दोनों को जो है सेम यूनिट में एक्सप्रेस किया, मीन 3 किलोमीटर को हमने किसमें कन्वर्ट किया, मीटर में। सो जब भी हम रेशियो फाइंड आउट करते हैं तो जो हमें क्वांटिटीज दी हुई है वो सेम यूनिट में होना चाहिए, मीन्स अगर केजी में दी है या दूसरी हमें ग्राम्स में दी है तो हमको दोनों को जो है एक यूनिट में कन्वर्ट करना पड़ेगा। सपोज 1 रुपीज में दी है, दूसरी हमको पैसे में दी है, तो भी हम उसको क्या करेंगे, सेम यूनिट में कन्वर्ट करेंगे। एंड वन मोर थिंग, जब भी हम रेशियोज लिखते हैं, सपोज यहाँ पे हमने रेशियो लिखा 6:1, इसको हम 1:6 नहीं लिख सकते, ये हमारा रॉन्ग हो जाएगा। मीन्स कोई भी हमें रेशियो दिया हुआ है उसको हम चेंज नहीं कर सकते। अगर हमें दिया 3:4 रेशियो तो उसको हम 3:4 ही लिखेंगे, हम इसको 4:3 नहीं लिख सकते, तो ये हमारा जो है रॉन्ग हो जाएगा। सो ये चीज का भी हमें ध्यान रखना है कि रेशियो जैसे लिखा है उसको हम उसी ऑर्डर में लिखेंगे, एज इट इज लिखेंगे। नाउ आई होप दिस इज क्लियर टू यू। नाउ नेक्स्ट इज, टू रेशियोज आर इक्विवेलेंट इफ द फ्रैक्शन करस्पॉन्डिंग टू दैम आर इक्विवेलेंट। अब इक्विवेलेंट का मतलब क्या होता है, इक्वल। मीन्स टू रेशियोज इक्वल कब होते हैं, जब उनके करस्पॉन्डिंग फ्रैक्शन जो है वो भी इक्वल। सो यहाँ पे एक एग्जाम्पल दिया हुआ है, 3:2 इज इक्विवेलेंट टू 6:4, 15:10 और 12:8। अब इसका मतलब क्या हुआ, सपोज इफ आई राइट 3:2 एंड 3:2, अब क्या ये दोनों जो रेशियोज दिए हुए हैं इक्विवेलेंट है, इज इक्वल है, यस इक्वल है, क्योंकि हमें देख के पता चल रहा है 3:2 एंड 3:2। सो ये 3:2 लिखा हुआ है, नाउ इफ आई राइट 15:10, और अब मैं आपसे पूछूं कि ये 3:2 एंड 15:10 क्या इक्विवेलेंट है, तो देखकर लग रहा है कि इक्विवेलेंट नहीं है, बट इक्विवेलेंट है कैसे, 3:2 हमने एज इट इज लिखे रहने दिया और जो 15:10 है इसको हमने लोएस्ट फॉर्म में लिखा। सो इसको किस टेबल से हमने जो है रिड्यूस किया, 5 से। सो 5 3 15 एंड 5 2 10, तो ये क्या आया 3/2, मीन्स 3:2। सो अब ये दोनों जो है रेशियोज इक्विवेलेंट हो गए। सो ऐसे ही यहाँ पे जो एग्जाम्पल दिया है कि 3:2 इन सारे रेशियोज के इक्विवेलेंट है, कैसे है, अब इसे 12:8 ये दोनों इक्विवेलेंट है, कैसे इक्विवेलेंट है, 12/8 को जो है मैंने लोएस्ट टर्म्स में लिखा, सो 4 3 12, 4 2 8, सो ये क्या गया 3/2, मीन्स 3:2। अब ये दोनों इक्विवेलेंट है, यस। सो ये सारे जो रेशियोज हैं ये क्या है, इक्विवेलेंट है। नाउ सो यहाँ पे जो 3:2 है वो इन सारे रेशियोज के इक्विवेलेंट है, बट ये 6:4, 15:10, 12:8 ये भी सारे इक्विवेलेंट फ्रैक्शन है, मीन 6:4 और 12:4 ये भी क्या है, इक्विवेलेंट फ्रैक्शन है। कैसे है, जैसे ये लिखा हुआ है 6:4 एंड ये लिखा हुआ है 12:8। अब मैं पूछू क्या ये इक्विवेलेंट फ्रैक्शन है, सो हम इसको सॉल्व कर लेते हैं, अभी देख के हमें लग रहा है नहीं, बट 6:4 को हमने सॉल्व किया, सो 2 3 6, 2 2 4, सो रेशियो क्या आया 3:2। इसको हमने सॉल्व किया 12/8, तो ये तो हमने भी सॉल्व किया था, 4 3 12, 4 2 8, तो रेशियो क्या आया 3:2। मीन्स ये सारे फ्रैक्शन जो होंगे ये इक्विवेलेंट होंगे। सो इट इज जस्ट एन एग्जाम्पल। नाउ नेक्स्ट इज, इफ टू रेशियोज आर इक्वल वी से दैट दे आर इन प्रपोर्शन। अब जब हम रेशियो देखते हैं, मीन्स कंपेयर करते हैं टू क्वांटिटीज को, तो हम क्या सही लगाते हैं, रेशियोज का। बट जब हम कंपेयर करते हैं टू रेशियोज को, मीन्स जैसे हमने कंपेयर किया किसको, 6:4 को और 12:8 को, तो अगर ये इक्विवेलेंट है तो उसके बीच में हम किसका साइन लगाएंगे, प्रपोर्शन का। सो ये कौन सा साइन होता है, प्रपोर्शन का। कैसे देखिए, सो इफ टू रेशियोज आर इक्वल वी से दैट दे आर इन प्रपोर्शन, मीन्स जैसे 6:4 और 12:8 ये क्या है, इक्विवेलेंट रेशियोज है। मतलब क्या हुआ, ये दोनों जो है प्रपोर्शन में है, मतलब 6:4 एज 12:8 ये किसमें है, प्रपोर्शन में दिया हुआ है हमको। एंड यूज द सिंबल दिस और दिस, जब कोई भी दो रेशियोज होते हैं और हमें ये एक्सप्रेस करना होता है कि ये जो है प्रपोर्शन में है, तो हम या तो ये वाला साइन यूज करते हैं या फिर इज इक्वल टू का साइन यूज करते हैं, मींस 6:4 देन 12:8, फिर हम किसका साइन यूज करते हैं, इज इक्वल टू का, या फिर 6:4 एज 12:8। और इसको हम रीड कैसे करते हैं, 6:4 एज 12:8, या फिर 6:4 प्रपोर्शन विद 12:8। फर्स्ट एंड फोर्थ टर्म्स आर नोन एज एक्सट्रीम टर्म्स एंड सेकेंड एंड थर्ड टर्म्स आर नोन एज मिडिल टर्म। अब इसमें यहाँ पे हमें फोर टर्म्स दिए हुए हैं, 6, 4, 12 एंड 8। अब जो फर्स्ट टर्म है, मीन्स दिस फर्स्ट टर्म्स, और ये कौन सी है, फोर्थ टर्म, मीन्स जो फर्स्ट वाली या लास्ट वाली टर्म्स होती है इसको हम क्या बोलते हैं, एक्सट्रीम टर्म्स, क्या बोलते हैं, एक्सट्रीम टर्म्स। और जो इसकी मिडिल वाली टर्म्स होती है, मीन्स जो सेकेंड वाली होती है और जो थर्ड वाली टर्म होती है, इसको हम क्या बोलते हैं, मिडिल टर्म्स। अगेन
जो फर्स्ट वाली और फोर्थ वाली टर्म होती है इसको हम बोलते हैं एक्सट्रीम टर्म्स, और जो उसमें मिडिल वाली टर्म्स होती है मतलब सेकेंड और थर्ड वाली टर्म्स होती है इसको हम बोलते हैं मिडिल टर्म्स। सो इसको हम दोबारा से रीड करते हैं, टू रेशियोज आर इक्वल दिस से दैट दे आर इन प्रोपोर्शन एंड यूज द सिंबल दिस और दिस टू क्रिएट द टू रेशियोज। जब भी कोई टू रेशियोज है वो अगर इक्वल होते हैं तो उसे हम क्या बोलते हैं कि वो प्रोपोर्शन में है, और ये वाला या फिर ये वाला सिंबल यूज करते हैं ये शो करने के लिए ये दो रेशियोज जो है वो इक्वल है। फर्स्ट एंड फोर्थ टर्म्स आर नोन एज एक्सट्रीम टर्म्स एंड सेकेंड एंड थर्ड टर्म्स आर नोन एज मिडिल टर्म्स। तो इसका जो फर्स्ट और फोर्थ टर्म होता है इसको हम बोलते हैं एक्सट्रीम टर्म्स एंड जो सेकेंड और थर्ड टर्म होता है इसे हम बोलते हैं मिडिल टर्म्स। सो आई होप बोथ दिस कॉन्सेप्ट्स आर क्लियर टू यू। नाउ नेक्स्ट, सो अभी जो हमने इक्विवेलेंट रेशियोज के बारे में पढ़ा था उसका हम एक एग्जाम्पल लेते हैं। सपोज इफ आई राइट 14 अपॉन 21 इज इक्वल टू 3, यहाँ लिखा है 14 अपॉन 21 इज इक्वल टू ब्लैंक अपॉन 3, और ये जो है दोनों इक्विवेलेंट फ्रैक्शन है और मुझे ये मिसिंग जो प्लेस है यहाँ पे जो है फिल करना है नंबर। सो अब ये 21 और 3 ये जो है डिनोमिनेटर है और ये दोनों जो है इक्वल है बिकॉज यहाँ पे इज इक्वल टू का साइन है। सो 21 को मैं किससे डिवाइड करूंगी, ये आंसर 3 है सो 21 को अगर मैं 7 से डिवाइड करूंगी तो आंसर क्या आएगा 3 बिकॉज 7 चीज है 21। So, यहाँ पे मैंने इसको डिवाइड किया किससे 7 से, सो आंसर क्या आया 3। अब डिनोमिनेटर में मैंने डिवाइड किया है 7 से तो न्यूमरेटर में मैं 7 से डिवाइड करूंगी, सो 14 को भी मैंने किससे 7 से डिवाइड किया, सो 14 को 7 से डिवाइड किया तो आंसर क्या आया 2, राइट। सो ये जो 14 अपॉन 21 है एंड 2 अपॉन 3 है ये दोनों क्या है इक्विवेलेंट फ्रैक्शन है बिकॉज अगर दोनों ही मतलब न्यूमरेटर में और डिनोमिनेटर में दोनों ही मैंने किससे डिवाइड किया 7 से, सो आंसर क्या आया 2 अपॉन 3, तो ये दोनों क्या होंगे इक्विवेलेंट फ्रैक्शन होंगे। अब सपोज ये लिखा है 2 अपॉन 3 और यहाँ लिखा हुआ है 12 और यहाँ पे 11 दिया हुआ है, अब 3 को मैं किससे मल्टीप्लाई करूंगी ये आंसर मेरा 12 है यहाँ पे, सो 3 को मल्टीप्लाई किससे करूंगी 4 से, 3 4 जा 12, सो अब डिनोमिनेटर में 4 से मल्टीप्लाई किया तो न्यूमरेटर में 4 से मल्टीप्लाई करूंगी, सो 2 4 जा 8, मीन्स ये जो 2 अपॉन 3 है 2 अपॉन 3 और ये जो आंसर आया 8 अपॉन 12, सो यहाँ पे जो 2 अपॉन 3 और 8 अपॉन 12 आया ये दोनों क्या है इक्विवेलेंट होंगे। सो इसको हम कैसे लिख सकते हैं 2 इज टू 3 एज 8 इज टू 12, मीन्स ये दोनों क्या है प्रोपोर्शन में है दोनों रेशियो मीन्स इक्विवेलेंट है, सो 2 इज टू 3 प्रोपोर्शन विद 8 इज टू 12 या फिर 2 इज टू 3 एज 8 इज टू 12, ऐसे इसको हम क्या लिखेंगे 14 इज टू 21 एज 2 इज टू 3 बिकॉज ये दोनों भी क्या है दोनों रेशियोज जो है इक्विवेलेंट है, सो मीन्स ये क्या है प्रोपोर्शन में होगा। सो दिस इज ऑल अबाउट इक्विवेलेंट एंड प्रोपोर्शन। नाउ नेक्स्ट यूनिटरी मैथड, द मैथड इन विच फर्स्ट वी फाइंड द वैल्यू ऑफ वन यूनिट एंड देन द वैल्यू ऑफ रिक्वायर्ड नंबर ऑफ यूनिट्स इज नोन एज यूनिटरी मैथड। यूनिटरी मैथड क्या होता है इसको हम एग्जाम्पल समझते हैं। सपोज हमें दिया हुआ है कॉस्ट ऑफ 5 बॉक्सेस, हमें 5 बॉक्सेस की कॉस्ट दी हुई है ₹100, राइट, और हमें फाइंड करना है कॉस्ट ऑफ 8 बॉक्सेस। अब हमें यहाँ पे 5 बॉक्सेस की कॉस्ट दी हुई है ₹100 और हमें कितनी 8 बॉक्सेस की कॉस्ट फाइंड आउट करनी है, सो उसको हम कैसे करेंगे, इसके लिए हम सबसे पहले वैल्यू निकालेंगे मीन्स कॉस्ट निकालेंगे इसकी 1 यूनिट की मतलब 8 बॉक्स की, सो कॉस्ट ऑफ 1 बॉक्स। सो अब यहाँ पे हम 1 बॉक्स की कॉस्ट कैसे फाइंड आउट करेंगे, सिंपली हमें जो 5 बॉक्सेस की कॉस्ट दी हुई है उससे हम डिवाइड कर देंगे इसको 5 बॉक्सेस को, सो 100 डिवाइडेड बाय 5, सो आंसर क्या आएगा 20, 5 5 2 10 एंड 0, सो कॉस्ट ऑफ 1 बॉक्स क्या है ₹20। सो यहाँ पे जो है हमें पता चल गया कि 1 बॉक्स की कॉस्ट कितनी है ₹20, सो अब हमें 1 बॉक्स की कॉस्ट पता है तो अब हमें कितने भी बॉक्सेस की कॉस्ट निकालने के लिए दे दिया जाए फाइंड करने के लिए वो हम इजिली फाइंड आउट कर लेंगे। सो अगर हमें 8 बॉक्सेस की कॉस्ट पता करनी है कॉस्ट ऑफ 8 बॉक्सेस इसको हम इजिली फाइंड आउट कर सकते हैं, कैसे हम 8 का मल्टीप्लाई किससे कर देंगे ₹20 से बिकॉज 1 बॉक्स की कॉस्ट कितनी है ₹20, तो 8 बॉक्सेस की कितनी होगी 8 इंटू ₹20, सो दिस इज ₹160। सो इसका मतलब ये हुआ जब कभी भी हमें कुछ रिक्वायर्ड नंबर की वैल्यू फाइंड आउट करनी है तो हम क्या करेंगे सबसे पहले फाइंड आउट करेंगे 1 यूनिट की वैल्यू। सो द मैथड इन विच फर्स्ट वी फाइंड द वैल्यू ऑफ 1 यूनिट, सबसे पहले हम क्या करते हैं 1 यूनिट की वैल्यू निकाल लेते हैं, जैसे हमें 5 बॉक्सेस की दी हुई थी हमने क्या किया 1 बॉक्स की जो कॉस्ट थी मतलब वैल्यू थी वो हमने फाइंड आउट कर ली, देन द वैल्यू ऑफ रिक्वायर्ड नंबर ऑफ यूनिट्स, और उसके बाद हम क्या फाइंड करते हैं जो रिक्वायर्ड नंबर जो हमें दिया हुआ है क्वेश्चन में उसकी वैल्यू हम फाइंड आउट करते हैं, इसको हम बोलते हैं यूनिटरी मैथड। मीन्स जब हम 1 यूनिट की कोई भी फाइंड आउट करते हैं वैल्यू से हम बोलते हैं यूनिटरी मैथड।
सो कुछ क्वेश्चन हमें ऐसे दिए हुए हैं जो यूनिटरी मेथड पे ही बेस्ड है, हम ऐसे ही उनको सॉल्व करेंगे. सो दिस इज ऑल अबाउट बेसिक कॉन्सेप्ट्स. सो इफ यू हैव एनी डाउट इन एनी बेसिक कॉन्सेप्ट यू कैन आस्क मी. एंड नाउ इन आवर नेक्स्ट वीडियो वी विल स्टडी एक्सरसाइज 12.1.